डीलर पंजाबी पैसे कमा लेंगे तो वो तो नहीं लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट बात कल एक ऑडियो लीक आई सबक वफाकी वजीर अली अमीन गंडापुर के हवाले से फैसल वाडा ने पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसपे उसने कहा कि खुदा न खास्ता खुदान खास्तः ये खूनी मार्च होगा कतल वारत ख़ खुदा न खाश के अंदर होंगे और उसी का की कड़ी में अगर आप देखें कल अली अमीन गंडापुर की एक ऑडियो लीक है जिसमें वो बंदूकें असला जमा करने का कह रहे थे और अपने लोगों को मुसल जदता इस्लामाबाद पर जो है हमलावर करने की जो है वो एक कोशिश और एक प्रोग्राम बना रहे थे ये कोई नई बात नहीं है अगर आप खैबर पा में तारीख उठा लें पिछली इकदार की हवस के लिए पी टी आई ने क्या कुछ नहीं किया अगर आप पी टी आई के एक अकलीत के एम पी ए बोनेर से ताल्लुक़ रखते थे उसको अपने ही एक साथी ने क़त्ल किया क्योंकि दूसरे नंबर पर उनका नंबर था एम पी ए बनने का तो वो उसको कत्ल किया और ख़ुद जो है एम पी ए बन गया तो ये किदार की हवस है आज अगर आप अपना बात की बात करें फैसल जमान नामी एम पी ए जो अपनी ही पार्टी के वहाँ के लिए ड्राम के कत्ल में उनके ऊपर केस है उसको एम पी से फ़रार होते हैं अगर वो एम पी से फ़रार होते हैं तो उसमें किसका हाथ हो सकता है सुबह हुकूमत का हाथ हो सकता है वजी अल आई जी पी का हाथ हो सकता है और आज तक ये पता नहीं है कि फैसल जमान कहाँ पर हैं और सबसे बड़ी बात जो इल्ज़ाम अली अमीन गंडापुर साहब ने राना सोनुल्ला साहब पे लगाए कि जी रान सोल्ला साहब पता नहीं आ, क्या कुछ है तो उनके जो है थोड़ा से भी उनको शर्म नहीं आई कि जी राम सोल्ला पे, पे जो है वो कत्ल की एफ आई आरें हैं अपने ही लोगों ने की हैं वो आ, बता रहे हैं कि आबिश अली साहब के वाले उन ने बिल्कुल इल्ज़ाम लगाया है, लगा है। अली अमीन गंडापूर साहब आपके ऊपर तो एफ़ आई आर है इसरार गंडापुर की शहादत का आपने अपने ही एक मनिस्टर को एक खुदकुश धमाके में शहीद करवाया उसी शहीद ख़ानदान इसरार गंडापुर के भाई इनामुल्ला गंडापुर जो कि इस वक्त भी सरकारी मुलाजिम हैं उन्होंने एफ़ आई आर की कि अली अमीन गंडापुर और उसके भाई उमर अमीन गंडापुर जो कि इस वक्त तहसील नाजिम हैं वो मेरे भाई की कत्ल में जो है वो मुलविस हैं उनके खिलाफ एफ आई आर है एफ आई आर भी छोड़ें उनके ऊपर अदालत में एक सौ चौंसठ का बयान है ये वही दो पाकिस्तान है जिसकी इमरान खान बात करता है अगर आज किसी के खिलाफ एक सौ चौंसठ का बयान अदालत में आ जाए तो कैदाजम के पाकिस्तान में उसका ट्रायल होता है लेकिन इमरान खान के पाकिस्तान में वो दिद नाते उनके गुंडे उनके बदमाश सबक वज़ीर जो है वो धनाते फिर रहे हैं और किसी अपोजिशन ने उन पर इल्ज़ाम नहीं लगाया अली अमीन गंडापुर पे इल्ज़ाम इनामुल्ला गंडापुर ने लगाया और उसका भतीजा आज भी एम पी है पी टी आई का इमरान खान अपने अपने वज़ीर को इंसाफ नहीं दे सका वो मदीने की रियासत की बात करता है क्योंकि हमेशा अगर आप देखें हमारे इलाकों में एक होता है कि जब हम तीन चार भाई हों तो जो कमाऊ पुतर होते हैं उसकी बड़ी देखभाल करते हैं वालदेन करते हैं कि ये बड़ी कमाई करता है हमारे लिए तो इसको इसकी देखभाल ज़्यादा करें बाकी कोई खिदत कम होती है तो जो कमाऊ पुतर होगा उनके लिए ये कार्रवाइयाँ करेगा बदमाशें करेगा उनके लिए पैसे कमाएगा उनके किचन चलाएगा तो उसके ऊपर इमरान खान की क्या जरूरत है कि हाथ उठा सके फिर इमरान ख़ान ये कह दे कि उनके जो दूसरे ग्रुप है वो झूठा है एक को तो झूठा सवर कर दे फिर ये वही अली अमीन गंडपूर साहब हैं जिन्होंने दिन दिहाड़े पोलिंग स्टेशन से बक्से उठा कर गए और उस पर जो रिपोर्ट आई उस पर क्लियर रिपोर्ट थी कि वो किस कैफियत में थे जब वो बक्से उठा के जा रहे थे मदीना की रियासत में तो हमने ये भी देखा कि शराब की बोतल से शहद की बोतल बन जाती है हमने ये सुना था कि जन्नत में इस किस्म के हमें जो है वो दूध की नहरें होंगी और शहद होगी और ये चीज़ें होंगी तो मदीना की रियासत में तो पाकिस्तान उन्होंने दिखा दिया हमें कि शराब की बोतलें भी जो है वो कमाऊ उधर से जो है वो शहद की बोतलें बन जाती हैं लिहाजा हमारा आज भी मुतालबा है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मेरा मुतालबा है खैबर फ़ा कि उस आई जी पी से उस वजीरा से कि आपके मेन्द गपुर इसरारुल्ला गंडापुर के कतल में मुलविस है उनके ऊपर इल्ज़ाम है उनके ऊपर एक सौ चौंसठ का बयान है मैं चीफ़ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट से और चीफ जस्टिस पशावर हाई कोर्ट से मुतालबा करता हूँ कि इस कत्ल की इन्वेस्टिगेशन की जाए और हमें बताया जाए कि वाकई उसमें अली अमीन गंडापुर साहब मुलवस हैं या नहीं है ताकि हकीकत पता चल जाए लिहाजा इस किस्म की बातें करना इस किस्म के लॉन्ग मार्च में फसाद पैलाने का प्रोग्राम जो है वो इन जो है वो कामयाब नहीं होगा हम इन शाल हम आज भी मजाक के लिए तैयार हैं अलेक्शन अक्टूबर दो में होगा हम इमरान खान साहब के साथ एक अच्छा ये कह सकते हैं कि डेट वो अपनी चॉइस की बता दें कि उसने कौन सी तारीफ़ कॉलेशन करवाना है यही मेरी गुजारिशा थी आपके सामने कोई सवाल हो तो भी

एक और भी जरदारी साहब के साथ खबर मंसूब की गई कि जी वो अर्ली इलेक्शन की बात भी हुई थी वो टोटली गलत है दूसरी बात यह है कि कोई हमारा बैक डोर इस वक्त कोई इस वक्त रबते नहीं हो रहे हाँ ये सुनने में आ रहा है कि नाइट डोर रबते तो करते रहे इमरान खान साहब जिधर करते रहे ताहायात जो है लोगों को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाने की वो भी करते रहे तो इमरान खान साहब बता सकते हैं आप उस किस को तायात बनाना चाहते हैं जी ओके

प्रायम मिनिस्टर साहब ने एक नाम को चूज़ करना है प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं वो अपने इत्यादी जमात के साथ बिल्कुल मशावरत कर सकते हैं और वो करते भी रहते हैं हर ऑफ एंड ऑन जो भी कोई इशूज़ आते हैं करते रहते हैं लेकिन पराई शादी में अब्दुल्ला दीवाना का किरदार अगर इमरान खान साहब अदा करना चाहते हैं तो हमें तो उनसे मशात नहीं मांगे वह उनसे मशवरा करेंगे वो कौन होते हैं जो हम उनसे कहें कि आप बताएं किसको होना चाहिए उनका तो कोई इसमें कोई किरदार नहीं है और नहीं हम उनसे कोई मशावरत करेंगे ये एक एक। आ रहा है, ये रहे हैं। के मुझे हैं कि इस कमेटी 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 को ये है या उन्हें हैं तो के साथ करेंगे मुलाकात आपके साथ करने के लिए तैयार नहीं है तो आप किसके साथ करेंगे देखें कमेटी इसलिए बनी है कि कल आप हम पे तनकीद ना करें कि पॉलिटिकल लोग हैं और आप मजाक नहीं करना चाहते और आप जो है बिल्कुल एक ऐसी उस पर चले जाते हैं इसलिए हमने एक पोलिटिकल कमेटी बनाई जिसमें तकरीबन तमाम इतिहादी जमातों के मम्बरान मौजूद हैं हमने तो पहले ही कहा था कि वो इमरान खान साहब की ये ख्वाहिहिहिश है दोबारा कि वो सेलेक्ट होकर आ जाएँ वो दोबारा डमी आ जाएँ जिस तरीके से लोगों के पाँव पड़ते हैं वो तो आपको उन्होंने बता दिया कि कैसे हमारे पाँव पड़ते हैं हमारी कैसे मिन्नतें करते रहते हैं कैसे हमें ऑफर करते रहते हैं क्या आप जितना अरसा रहना चाहते हैं आप आर्मी चीफ़ के एक्सटेंशन भी देने को तैयार हैं सब कुछ है वो तो सबके सामने है तो मैं नहीं समझता कि वहाँ पर भी उनके मुझे लगता है कि वो जो रात के अंधेरे में जिधर मिलने जाते थे वो उधर भी मेरे ख्याल में उनके दरवाजे बंद हो चुके और जिन लोगों ने बात की है कि ये कमेटी हम नहीं मानते उनका तो अपना फ्यूचर पता नहीं है आज दो तीन ट्रकों को चेंज करके वे हैं पता नहीं अगले ट्रक वो कौन से ट्रक में बैठे हों और क्या पता कि मार्च इस्लामाबाद पहुँचने से पहले उनमें से कोई लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बैठे कि जी इमरान खान तो बिल्कुल हमारी बात नहीं मानता ये तो ऐसे था उन्होंने कभी ट्रक बदलते उनको कोई मसला नहीं है एक ट्रक से दूसरे ट्रक जम करने में उनमें जो उनके दाएँ बाएं खड़े हैं मेजोटी लोग अक्सर उन्होंने ट्रक को एक ट्रक से दूसरे ट्रक तक जाती हुई उन्होंने के इस्तेमाल नहीं किए

डेमोक्रेसी में बिलीव करते हैं कल कर आप लोग हमसे सवाल करेंगे कि आपने क्या कम ने कमेटी बनाई अगर उनका शौक़ है हमारा कोई शौक नहीं अगर उनका शौक़ है कोई बातचीत करने के लिए इलेक्शन पर कोई बातचीत नहीं है अर्ली इलेक्शन पर कोई बातचीत नहीं है और अगर उनको कोई शौक है बात करने के लिए बिल्कुल अगर उनको एक सेफ एग्जिट चाहिए माजी में भी उन्होंने जब पिछला मार्च किया था उस वक्त भी उनकी चार उनकी कमेटी हमने तो नहीं बुलाया था हेलीकॉप्टर में चार लोग जो आए थे स्पीकर हाउस हमने तो नहीं बुलाया था खुद आए थे बात की फिर सुप्रीम कोर्ट चले गए सुप्रीम कोर्ट ने भी उनको जो रिलीफ नहीं मिली फिर तो तो बैठ बैठ जाते में जाते में क्यों क्यों नहीं फिर क्यों ऐसे क्विक के वापस चले गए तो ऐसी कोई कोई बात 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 नहीं नहीं है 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 कि हम उनके साथ कर रहे हैं हमने कमेटी बने कर, उनका शौक है बात करने का तो बिल्कुल हैं, बात करें अलेशन पे कोई बात नहीं है। बाकी जो बातचीत वो करना चाहते हैं बिल्कुल करना। कि नहीं और कब तक पहुंच पाएगा कुछ लग नहीं रहा था और दूसरी बात यह कि आज इन्होंने कहा कि मैंने तो किसी को बाप नहीं बनाया किसी के कंधों पर बैठ के नहीं आया तो आपको तो क्या लगता है कि ये किसी के कंधों पर बैठ के आए कि नहीं क्योंकि इन्होंने तो तो पार्टी और मूल लीग पर इल्जाम लगा दिए कंधों पर बैठ के आने के लिए बाप बनाने के तो इन्होंने किसी